दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है भारत का नेशनल एनिमल टाइगर और नेशनल बर्ड पीकॉक एक साथ दिख जाएं? फॉरेस्ट ट्रेल में एक रेरे और वायरल वीडियो कैप्चर हुआ है जिसमें एक शानदार टाइगर और एक रंग बिरंगा पीकॉक एक साथ पीसफुली वॉक करते नजर आते हैं। ये सीन इंडिपेंडेंस डे के आसपास और भी सिंबॉलिक लगता है, एक तरफ शक्ति का प्रतीक और दूसरी तरफ सुंदरता का प्रतीक, दोनों एक साथ। लोग इससे भारत की असली खूबसूरती और हार्मनी का सिंबल मान रहे हैं। ये वीडियो इंटरनेट पर तेजी से वायरल हो रहा है